दोस्तों, आपने कभी सोचा है कि माउंट एवरेस्ट पर चाय मिलेगी? लेकिन एक दिन हिमालय की बर्फीली हवाओं में एक बिल्ली पहुंच गई और बोली, यहां तो चाय की कमी है। बस फिर क्या, बिल्ली ने वही पहाड़ की चोटी पर छोटी सी चाय की दुकान खड़ी कर दी। नीला आसमान, बर्फ और बीच में स्टीमिंग गर्मा गर्म चाय। पहले ग्राहक याक, फिर आए शेरपा, फिर आए माउंटेन क्लाइंबर्स। सब बोले, वाह, ऐसी चाय तो नीचे भी नहीं मिलती। बिल्ली ने स्पेशल एवरेस्ट मसाला टी बनाई। चाय इतनी हिट हुई कि इंटरनेशनल न्यूज में हेडलाइन बन गई, कैट ओपन्स टी शॉप एट द टॉप ऑफ द वर्ल्ड। और क्या सोचते हो, कई लोग तो चाय पीने के लिए ही माउंट एवरेस्ट चढ़ने लगे। सच में बिल्ली का चाय बिजनेस पूरे पहाड़ पर छा गया।